जिन्ने खांसी आ गई थी तो मैंने कही के बाबा जामे तो एक ढक्कन ले लो दारू को के तुम्हारी खांसी चली जाएगी। और जिनकी खांसी तो ऐसी चली गई के जो जिंदगी बत्ते ही चले गए गदरिया भैया। क्या तो जी बता अब तो ना हरी तेरे बाबन ने खांसी। ओ भैया खांसी की बंद की बात कर रहा है तू। अब तो जिनकी सासू बंद है गई भैया। हाँ भैया बाबा छोड़ के चले गए मोए। ओ डोकरा तुम मोते बहुत लड़ते और तुम दिन भर तुमने चैन नहीं पत्तो सबंते लड़ते पिटते। अब जा गाँव में मोहल्लाते को लड़ब करेगो। ओ बाबा तुम मरवे थे पहले मेरे नाम खेत तो कज्जावते और चीज बत्ता सोनो चांदी तुम्हारो का रखो तो बात तो बता जावते। और डोकर तुम तो नो कहवते के बहुत एक आज मैं सोने की कन्नोनी बनवावेंगो। अब मैं काजे सोने की कन्नोनी को बनवावेगो। ओ बाबा तुम डेली मो 10 रुपया देते अब मो 10 रुपया को देवा करेगो बाबा।